السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم. من تذكر جيران بذي سلم مزجت دمعا جرام مخلط بدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. ثم رضا عن نبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والآل والصحاب ثم التابعين لهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الأمي الكريم الرؤوف الرحيم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والآمنين والمطمئنين والحمد لله رب العالمين. ہم پہ احمد کا ہو سایہ، ہم پہ اشرف کا کرم، سیدی مختار اشرف با صفا کے واسطے، سرورہ شاہ کریمہ دستگیرہ اشرفہ، حرمت روح پیمبر یک نظر کن سوئے ماں، معین الدین حسن عالم پناہ بسوئے ماں، غریبہ یک نگاہ پیر پیرا میرے میرا شاہ جیلا ہو سے پاک، ایک نظر داری برحال ماں پریش ہو سے پاک، لی خمسۃ نطفی بہا حر الوباء الحاطمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ. الہی خیر گردانی بحق مصطفیٰ ومرتضیٰ وشاہ جیلانی وشاہ سمنانی. اللہ رب العزت کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو آج کی اس مقدس شب جمعہ میں حاضری کا شرف عطا فرمایا. اللہ پاک ہم سب کی حاضری کو شرف اجابت عطا فرمائے. بڑی خوشبختی اور بہت ہی نصیب کی بات ہے کہ آج ہم اور آپ شہزادی مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعنی سیدہ نساء عالمین، مخدومہ کائنات، ملکہ فردوس سے بنی، جگر گوشہ مصطفیٰ، والدہ حسنین کریمین یعنی طیبہ، طاہرہ، مطہرہ، مطہرہ، زاکیہ، مزکیہ، سیدہ فاطمہ زہرہ سلام اللہ علیہا کثیرن کثیرہ کی بارگاہ میں خراج محبت پیش کرنے کے لیے محفل زہرہ پاک کے نام سے منسوب اس پروگرام میں جوائن ہوئے ہیں. اللہ پاک سیدہ زہرہ کی خیرات و صدقات سے ہم سب کو مالا مال فرمائے. ساتھ ہی آج شب جمعہ بھی ہے، یعنی آج کی رات کی فضائل کی فضیلتیں بہت زیادہ ہیں. رات بھر کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھیں رسول محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکت پر. ساتھ ہی ساتھ اگر یاد ہو تو درود جمعہ جو میں نے پچھلی جمعرات کو بھی غالباً پیش کیا تھا، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد النبی الامی الحبیب العال القدر العظیم الجاہ وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم صلوا عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وعلى آلك وسلم. اس کی کثرت کریں اللہ پاک ہم سب کو اس کی برکتوں سے مالا مال فرمائے. جن علاقوں میں آج چاند رات یعنی جیسے سعودیہ وغیرہ میں اگر ہوئی ہو تو یقیناً وہ سرکار شہنشاہ بغداد غوث العظم ایران پیر روشن ضمیر سراپا دستگیر کی ولادت کی تاریخ بھی ہے. چونکہ ہمارے ویورس اور ناظرین آؤٹ آف انڈیا یعنی سعودیہ وغیرہ کے بھی ہوتے ہیں، عرب اور حجاز کے بھی لوگ سننے والے ہوتے ہیں، اس لیے ظاہر ہے کہ ان لوگوں کو بھی شہنشاہ غوث پاک کی ولادت کی تاریخ مبارک اور آپ لوگوں کو ایڈوانس میں مبارک. اللہ پاک ہم سب کو ایران پیر روشن ضمیر کے فیضان سے، بالخصوص سیدہ زہرہ کی تمام اولاد کے فیضان سے بالعموم مالا مال فرمائے. ایک ایسی ذات ہے سیدہ زہرہ جس کے بارے میں رسول محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زبان پاک پہ بے مثال ان کے فضائل ارشاد فرمائے ہیں، اور تفصیل کے ساتھ گفتگو کرنے کا وقت نہیں ہے کیونکہ ہمارے آج کے اس پروگرام میں
एक ऐसी जात जो हिंदुस्तान के शोरा में बहुत मशहूर और मारूफ हैं, जिनको हम और आप सैयद अब्दुल कादिर अल कादरी के नाम से जानते हैं, जो जामनगर गुजरात से ताल्लुक रखते हैं, वो भी तशरीफ आवर होंगे। और फिर साथ ही साथ हमारे चीफ गेस्ट यानी खसूसी मेहमान जो हमारे होंगे वो भी हमदिल्ला ताला कराची और हैदराबाद सिंध से जिनका ताल्लुक है, आलम इस्लाम का एक चमकता दमकता सितारा, दुनिया नात का एक चमकता हुआ सितारा जिसको दुनिया मोहम्मद जुहैब रजा अशरफी के नाम से जानती है, अन करीब वो भी हमारी इस महफिल में अल्लाह रब्बुल इज्जत की तौफीक से शामिल होंगे। हजरत सरकार ज़हरा पाक सलामुल्लाह अलैहा के बारे में डॉक्टर इकबाल ने कहा, मरियम अज़ीक नस्बत ईसा अजीज अज़ह नस्बत हजरत ज़हरा अजीज नूर चश्मे रहमतुल आलमी आ इमाम अव्वलीन व आखरी बानवे आ ताजदार हल अता मुर्तज़ा मुश्किल कुशा शेर खुदा मादर आ मरकज पुरकार इश्क मादर आ काफिला सालार इश्क। इसका तमाम का खुलासा आला हजरत ने दो मिसरे में किया, नूर बिनते नूर जोजे नूर उम्मे नूर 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 मुतलक की कनीज अल्लाह रे लहना नूर का। वो सरकार ज़हरा पाक सलामुल्लाह अलैहा की ज़ात है जिनके बारे में रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि फातिमा का नाम फातिमा इसलिए रखा गया क्योंकि फातिमा को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये मकाम दिया है कि जो फातिमा की औलाद होगा और जो फातिमतुज़्ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से सच्ची मोहब्बत करेगा। रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला उसको दोज़ख़ से नजात अता फरमा देगा। जिसने सैयदा जहरा से सैयदा पाक की मोहब्बत की सनद ले ली गोया कि उसने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जन्नत की सनद ले ली। फजीलतें तो बहुत ज्यादा हैं, मकाम जहरा कमा हक को कोई समझ नहीं पाया है, मगर एक नज़तुल मजालिस की रिवायत में पढ़ के सैयद अब्दुल कादिर साहब को स्क्रीन पर लाने की कोशिश करूंगा। सरकार मदीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहजादी का मकाम तो कमा हक़ कोई बयान नहीं कर सका। इकबाल ने इसी कलाम में एक शेर लिखा था कि अगर मुझे शरीयत मुतहरा का पास नहीं होता तो मैं तमाम सजदे सैयदा जहरा की चौखट पर ले जाकर कुर्बान कर देता। सरकार जहरा सलामुल्लाह अलैहा की ये शान डॉक्टर अल्लामा इकबाल की निगाह में, मैं हिकायत पढ़ रहा था नुज़हतुल मजालिस की, सैयदा फातिमतु जहरा और आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की कुछ अनुमा की कुछ बातें हो रही हैं और उस गुफ्तगु के दरमियान ये बात हुई कि कौन अफजल और कौन मफजूल, जैसा कि नुज़हतुल मजालिस में लिखा है। तो गुफ्तगु के दरमियान सरकारे मदीना अलैहिस्सलाम की शहजादी ने कहा कि मैं हुज़ूर रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की का जिगर पारा हूँ, यानी हुज़ूर के क़ल्बे अतहर का टुकड़ा हूँ, इसलिए मेरा मकाम बुलंदो बाला है। हजरत आयशा सिद्दीका ने फरमाया दुनिया में ऐसा ही है जैसा कि तुम कह रही हो। नुज़हतुल मजालिस की रिवायत है, दुनिया में ऐसा ही है जैसा कि तुम कह रही हो और आखिरत में मैं हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ ज़ौजा की हैसियत से रहूंगी। तो जाहिर है कि आपकी दायमी मईयत दूसरे वही दर्जा में जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे। यानी इसको और आसान कर दूं, हुज़ूर ने फरमाया मैदान क़यामत में शौहर के साथ उसकी बीवी होगी, जो बावफा बीवी होगी, ईमान वाली बीवी होगी, वो जाहिर है कि शौहर के साथ होगी। रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जब ये फरमान है तो सैयदा आयशा ने कहा यहाँ तो फातिमा जो तुम्हारा मकाम सुभान अल्लाह, मगर साथ ही साथ फरमाया रसूल मुतशम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक ज़ौजा थे सरकार आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कि क़यामत के मैदान में तुम्हें हुज़ूर के साथ होंगी और तुम अली के साथ होगी, तो मैं एक दर्जा तुमसे ऊपर हो जाऊंगी। अल्लाह अकबर कबीरा। ये गुफ्तगु सरकार आयशा सिद्दीका ने जब हुज़ूर सरकार आलम अलैहिस्सलाम की पाक शहजादी हज़रत फातिमतुज़्ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के सामने फरमाई, सरकार मदीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इस पाक शहजादी ने सुना और सुनकर वो खामोश हो गई। सरकार मदीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहजादी जब खामोश हो गई तो सरकार आयशा सिद्दीका खड़ी हुई और खड़ी होने के बाद सरकार आयशा सिद्दीका ने सैयदा के सर को चूमा। हजरत आयशा सिद्दीका ने सैयदा के सर को चूमा और सैयदा का सर चूम लेने के बाद हजरत आयशा सिद्दीका ने फरमाया ए काश मैं तुम्हारे सर का एक बाल होती, काश मैं तुम्हारे सर का एक बाल होती। आयशा सिद्दीका ने सैयदा जहरा के लिए कहा। बहरहाल मकाम जहरा का महक को कोई बयान नहीं कर सकता। आइए चलते हैं नातखानी की तरफ। हमारे खसूसी मेहमान हजरत सैयद अब्दुल कादिर साहब क़िबला हमसे जुड़ चुके हैं और
हम उनका इस्तकबाल करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। अजब आपका मेरे फेसबुक पेज पर दिल की अता गहराइयों के साथ बहुत बहुत इस्तकबाल है, खैर मकदम है। अल्लाह पाक आपकी हमारी हाजिरी को कबूल फरमाए। आमीन आमीन। बहुत शुक्रिया, जज़ाकअल्लाह। बहुत शुक्रिया कि आपने अपने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा हूँ। बहुत शुक्रिया कि इतने कीमती वक्त से कुछ वक्त निकाल कर आपने हमें इनायत फरमाया है। मैं गुजारिश करूंगा कि बिला ताखीर हमदे बारी ताला से गुफ्तगू की यानी इस प्रोग्राम की शुरुआत बाज़ाब्ता तौर पर कर दी जाए और हमदे बारी ताला के चंद अशार आप नाज़रीन की समातों के हवाले करें। औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। وعليكم السلام। اللهم صل على سيدنا محمد كما قلت اللهم صل على سيدنا محمد। एक बड़ा खूबसूरत कलाम है हिंदिया कलाम के चंद अशआर आपकी खिदमत पेश करने की कोशिश कर रहा हूँ। बड़ा खूबसूरत कलाम लिखा शायर ने। हुसैनियों की जज़ा ला इलाहा इल्लल्लाह यज़ीदियों के सज़ाला इल्लल्लाह इल्लल्लाह हक ला इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह। मैं नाम कैसे पुकारूं नबी की बेटी का, मैं नाम कैसे पुकारूं नबी की बेटी का। वो ना खुदा हयाला इल्लल्ला इलाहा इल्लल्लाह कला इलाहा इल्लल्लाह इलाहा इल्लल्लाह। और हुसैन पाक से पूछा कि कुछ बचा भी है। हुसैन पाक से पूछा के कुछ बचा भी है तो सर कटा के कहा ला इलाहा इल्लल्लाह इलाहा इल्लल्लाह कला इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह। अगरचे बुत है जमात की आस्तीनों में, मुझे है हुक्म में अज़ाला इलाहा इल्लल्लाह इलाहा इल्लल्लाह। हुसैनियों की जज़ाला इलाहा इल्लल्लाह इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। माशाल्लाह बहुत बेहतरीन कलाम आपने पेश किया और उसमें अल्लामा इकबाल के अशआर को भी शामिल किया। बड़ा बेहतरीन कलाम है ये। अल्लाह पाक अपने दरबार में हमदे बारी के अल्फाज को अपने दरबार बेनियाज में शरफ़ इजाबत अता फरमाए। माशाल्लाह यकीनन आपका नाम आते ही फरमाइशों की तवील फहरिस्त है मेरे पास, मगर मैं
मुख्तसर अंदाज में ये कहना चाहूंगा कि बस ये कलाम जो हुजूर शेखुल इस्लाम का है, किस लिए फिक्र करें कि हश्र के दिन क्या होगा, उसके दो तीन शेर आप प्रोग्राम में शामिल फरमा दें। अता हो किस लिए फिक्र करें हश्र के दिन क्या होगा, सामने उनके जो कुछ होगा वो अच्छा होगा। हाँ सामने के जो कुछ होगा वो अच्छा होगा। किस लिए फिक्र करें हश्र के दिन क्या होगा, जज्बा इश्क बता वो कैसा होगा, जज्बाए इश्क बतावात वो कैसा होगा, सामने जब मेरे सरकार का रोजा होगा। हाँ सामने के जो कुछ होगा वो अच्छा होगा, किस लिए फिक्र करें हशर के दिन का होगा। और इस कलाम का आखिरी शेर, ए हुसैन इब्ने अली तेरी शहादत को सलाम, ए हुसैन अली तेरी शहादत को सलाम, दीन हक अब न किसी दौर में तन्हा होगा। हाँ दीन हक अब न किसी दौर में तन्हा होगा, किस लिए फिक्र करें हश्र के दिन क्या होगा, सामने उनके जो कुछ होगा वो अच्छा होगा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, माशाल्लाह आप मुकम्मल फॉर्म में नजर आ रहे हैं माशाल्लाह। अल्लाह पाक आपकी आवाज की, आपकी आवाज की इस बुलंदी को सलामत रखे। आमीन आमीन। अल्लाह पाक आपकी तमाम जायज तमन्नाओं को पूरा फरमाए। यूं तो बहुत सारे कलाम की फरमाइश है और कमेंट भी आप देख रहे हैं कि बहुत सारे कलाम की फरमाइश है और बहुत सारे नाथखा पाली गुजरात हिम्मतनगर वगैरह वगैरह की काफी तादाद में माशाल्लाह तमाम हजरात पूरे हिंदुस्तान से देख रहे हैं इस वक्त, आप देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अनकरीब हमारे साथ जोहेब भाई भी इंशाल्लाह जुड़ने वाले हैं और यकीनन अगर वो पाकिस्तान के जोहेब हैं तो आप हिंदुस्तान के जोहेब हैं अल्हम्दुलिल्लाह अला एहसान ही। और मैं गुजारिश करूंगा आपसे, आपकी मोहब्बत है हुजूर, आप एक कलाम पढ़ते हैं ए खत्म रसूल मक्की मदनी, उसके चंद अशआर आप इस प्रोग्राम में शामिल फरमा लीजिए। اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال سيدنا صلى الله عليه وسلم وعلى صلاه وسلام عليك رسول الله صلى الله عليه وسلم اے ختم رسل مکی مدنی اے ختم رسل مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں کوئی
ऐ नूरे मुजस्सम तेरे सिवा महबूब खुदा का कोई नहीं, कोई नहीं। ऐ खत्मे रुसुल औसाफ तो सबने पाए हैं, पर हुस्न सराप्पा हाय कोई नहीं, पर हाय हुस्न सराप्पा कोई नहीं। आदम से जनाबे ईसा तक, आदम से जनाबे ईसा तक, सरकार के जैसा कोई नहीं, कोई नहीं। ये खत्मे में रुसुल, और दिल किसको दिखाए चीर के हम, इसी आँख का मदावा कौन करे, इसी आँख का मदावा कौन करे। ऐ रहमते आलम तेरे सिवा, ऐ रहमते आलम तेरे सिवा, दुखियों का मसीहा कोई नहीं, कोई नहीं। ऐ खत में रुसुल, ऐ खत में रुसुल। और इस कलाम का बहुत ही खूबसूरत शेर हजरत, हाँ बताओ हाँ ये शान तुम्हारी है आका, तुम अर्श बरी पर पहुंचे हो, ये शान तुम्हारी है आका, तुम अर्श बरी तक पहुंचे हो, तुम अर्श बरी तक पहुंचे हो। जीशाने नबी है सब लेख, मेराज का दूल्हा कोई नहीं, कोई नहीं। जीशान नबी है सब लेख, मेराज का दूल्हा कोई नहीं, कोई नहीं। ऐ खत में रुसुल मक्के मदनी, कोनेन में तुम सा कोई नहीं, कोई नहीं। ऐ खत में रुसुल, और खैरात मोहम्मद से पाकर, किस नाज से कहते हैं मंगते, किस नाज से कहते हैं मंगते, खैरात मोहम्मद से पाकर, किस नाज से कहते हैं मंगते, हाय से नाज से कहते हैं मंगते, दुखियों पे करम करने वाला, दुखियों पे करम करने वाला, सरकार के जैसा कोई नहीं, कोई नहीं। ऐ खत में रुसुल माँ के मदनी, कौनेन में तुम सा कोई नहीं। सुभान अल्लाह, बेशक हुजूर जैसा कोई नहीं। रसूल मोहतशम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की शान ही ऐसी बेमिसलो बेमिसाल है। और हजरत कहते हैं अपने मौला की है बस शान अजीम, जानवर भी करें जिनकी तावीम, हाँ संग करते हैं अदब से बेशक तस्लीम, पेड़ सजदे में गिरा करते हैं। वाह क्या जूदो करम है शहे बखा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा, फर्श वाले तेरी शौकत का उलू क्या जाने, खुसरवा अर्श पे उड़ता है फरेरा तेरा। बारगाह सालत अली सलात व तस्लीम में बेहतरीन मंजूम खराज अकीदत आपने पेश किया। अल्लाह पाक कलाम लिखने वाले और कलाम पेश करने वाले
सबके अहवाल पर रहम फरमाए, और रसूल पाक अलैहि सलाम की नाखानी और रसूल पाक अलैहि सलाम की दुरूद पाक की बरकतों से रब्बे काबा हमें दिन 11वीं रात 12वीं तरक्की अता फरमाए, और हर किस्म की बलाओं से हम सबको मामून महफूज फरमाए। आला हज़रत का नाम आया है तो मैं चाहता हूँ कि एक वो कलाम जो आप तज़मीन के साथ पढ़ते हैं, गालिबन पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर की तज़मीन है और यही कलाम की जिसके शेर मैंने पेश किए, वो उस कलाम के दो तीन शेर इस प्रोग्राम में शामिल फरमा दें। कोई दुनिया अता में नहीं, हम ता तेरा हो जो हातिम को मुयस्सर ये नजारा तेरा, के उठे देख के बख्शिश में ये रुतबा तेरा, वहाँ क्या जूदो करम है शहबत हाँ तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा, कुछ बशर होने के नाते तुझे खुद सा जाने, और कुछ महज पयामी ही खुदा का जाने, अरे इनकी औकात ही क्या है कि ये इतना जाने, फर्श वाले तेरी शोकत का उलो क्या जाने, खुसरवा शिपे उड़ता है परेरा तेरा, खुसरवा शिपे उड़ता है परेरा तेरा, सर अर्श पर है तेरी गुजर, दिल फर्श पर है तेरी नजर, सर अर्श पर है तेरी गुजर, दिल फर्श पर है तेरी नजर, मलकूत मुल्क में कोई शे वो नहीं जो तुझ पे आया नहीं, बलगल उला भी कमाल है कशफ दुजा भी जमाल है, हसन जमीयो खिसाल है, सल्लु अलैहि वाले सरवर कहूं के मालिको मौला मौला कहूं तुझे बागे खलील का कुले ज़ेबा कहूं तुझे ले के रसाने, खत्म सुखन कर दिया खालिक का बंदा खल्क का आका कहूँ तुझे नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा, खुसरवा छिपे उड़ता तेरा, कई पूछो से गुलामी कहे रिश्ता है बहार,
तिफली और जवानी के बिताए महोसाल, अब बुढ़ापे में खुदा ना हमें से नकार। तेरे टुकड़ों पे आका, तेरे टुकड़ों पे पले गैर की ठोकर पे न डाल। झिड़कियां का है कहाँ छोड़ के सदका तेरा, झिड़कियां का है कहाँ छोड़ के सदका। लगता है शायद ये मतलब अभी साहब के नेटवर्क ठीक है। इमाम कितने दुआओं तेरी रहमत में है, वुसअत कितने एक में क्या मेरे इस या की हकीकत कितने, मुझसे 16 लाख को काफी है शाया तेरा, मुझसे 16 लाख काफी है इशारा तेरा, नहीं सुनता नहीं मांगने वाला तेरा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, माशाल्लाह बहुत अच्छा पढ़ा आपने। और कुछ नेटवर्क प्रॉब्लम आपके वहाँ आ रही है। माशाल्लाह इस वक्त नात खानों की फहरिस्त में मोहम्मद शरीफ, कादरी, बासनी, बुलबुल मुस्तजाब, तौफीक, रजा पाली और कई नाम माशाल्लाह हो सकता है मैं माशाल्लाह, भूल रहा हूँ, वो तमामी अहबाब अहमद हबीब हबीबी कादरी साहब, हमारे ग्रुप साथी सैयद माहीन कादरी साहब, और माशाल्लाह माशाल्लाह काफी तादाद में नात खां हजरात देख रहे हैं। असल में सुनने वालों को तो यकीन लुत्फ आता है, मगर जब नात खां को सुनता है और सुर लगते हुए तो फिर उसको भी जोश आने लगता है, ये एक अलग मामला है। बहरहाल अजीजाने गिरामी, अल्लाह पाक इनके पढ़े हुए कलाम को अपने दरबारे बेनियाज में शरफ इजाबत और कबूलियत अता फरमाए। इनके घर में शायद सईद साहब किबला के घर में कुछ नेटवर्क प्रॉब्लम हो रही है और नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से डिसकनेक्टिंग हो रही है। आप एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मौलाना मोहम्मद व अला आली सैयदना मौलाना मोहम्मद, कदा कद हीलती अंत वसीलती अदरिकनी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैका व अला आलिका वसल्लम। माशाल्लाह अन करीब जो है शफी साहब हमसे ज्वाइन हो जाएंगे और सैयद अब्दुल कादिर साहब का भी नेटवर्क इंशाअल्लाह रहमान ठीक हो जाएगा, क्योंकि महफिल सैयदा जहरा सलामुल्लाह अलैहा की है। दुनिया और आखिरत में इसका बेहतरीन बदला और इसकी बेहतरीन जजा अल्लाह रब्बुल इज्जत अता फरमाएगा। अल्लाह पाक की इस हाजिरी को, आपकी हमारी सबकी हाजिरी को शरफे इजाबत और कबूलियत अता फरमाए। सैयदा जहरा सलामुल्लाह अलैहा की बात कर लेते हैं थोड़ी सी और, बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सरकारे जहरा पाक को क्या मकामात दिए हैं। मैंने पहले अर्ज किया कि इस हवाले से कमा हक्कहू कोई शख्स कमा को उनके मकाम को बयान तो नहीं कर सकता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सरकारे फातिमतु जहरा सलामुल्लाह अलैहा से बे इंतहा मोहब्बत की है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कल्ब का, अपने दिल का टुकड़ा कहा है। अल्लाह पाक के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में महबूब होने के हवाले से सरकारे बुरैदा रदी अल्लाह ताला अन्हु इससे रिवायत है, वो कहते हैं
रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को औरतों में सबसे ज्यादा सय्यदा फातिमा जहरा सलामुल्लाहि अलैहा महबूब थी और मर्दों में सरकार मौला अली करम अल्लाहु तआला वजहुल करीम। ये हदीस शरीफ तिर्मिजी शरीफ में मौजूद है। अल्लाह के रसूल अलैहि सलात व तस्लीम की बारगाह अलीजा के सहाबी हजरत बुरैदा रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि काना अहब्बु निसा इला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फातिमा व मिन रिजाल अली। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को औरतों में सबसे ज्यादा सय्यदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा और मर्दों में हजरत अली को सबसे ज्यादा हुजूर इस्लाम महबूब रखते थे। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर जो सरकार उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु के शहजादे हैं, सरकार उमर फारूक आजम के शहजादे हैं, सहाबी इब्ने सहाबी हैं हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु। इनकी ये रिवायत मुस्तदरक हाकिम की मुस्तदरक में मौजूद है। अन्ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना इदा साफर काना आखिरुन नास अहदन बिही फातिमा औ कमा قال। फरमाए हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम जब सफर को तशरीफ ले जाते तो सबके बाद और जब सफर से वापस तशरीफ लाते तो सबसे पहले हजरत सय्यदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा से मुलाकात फरमाते थे। ये सरकार जहरा सलामुल्लाह अलैहा की शान बयान करते हुए हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने बयान किया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत थी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफर में बाहर जाते थे तो सरकार मदीना अलैहि सलातु व तस्लीम सबसे आखिर में सय्यदा फातिमा से मिल के जाते थे और हुजूर अलैहि सलातु व तस्लीम जब सफर से वापस तशरीफ लाते थे तो हुजूर अलैहि सलातु व तस्लीम सबसे पहले अगर किसी के घर जाते थे तो वो घर सय्यदा फातिमतु जहरा सलामुल्लाह अलैहा कसीरन कसीरा का होता था। ये मोहब्बत रसूल है, सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की मोहब्बत है जो वो सय्यदा जहरा से फरमाया करते थे। और सुनिए हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह यग़ज़िबु बिग़ज़बि फातिमा व यरज़ा बिरिज़ाइहा। कितनी प्यारी बात है और कितनी बड़ी बात है। सरकार अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु साहबी रसूल है, फरमाते हैं हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह तआला फातिमा के गजबनाक होने से गजबनाक होता है, यानी सरकार फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैहा के नाराज हो जाने से, सरकार जहरा के नाराज हो जाने से अल्लाह नाराज हो जाता है और सरकार जहरा के राजी हो जाने से अल्लाह रब्बुल इज्जत भी राजी हो जाता है। ये शान सय्यदा जहरा सलामुल्लाह अलैहा की है कि सरकार जहरा राजी होती है तो अल्लाह राजी होता है, हुजूर फरमाते हैं, और सरकार जहरा नाराज होती है तो सरकार दो आलम अली सलातु तस्लीम फरमाते हैं कि अल्लाह पाक भी नाराज हो जाता है। बहरहाल बहुत सारी हिकायात और बहुत सारी रिवायात सरकार मदीना अली सलातु तस्लीम के फरमुदात, सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमुदात सय्यदा फातिमा सलामुल्लाह अलैहा के हक में मौजूद हैं। यकीनन मुस्तफ़ा जान रहमत अलैहि सलातु व तस्लीम अपनी शहजादी को खूब खूब मोहब्बत फरमाया करते थे। आइए एक हदीस शरीफ और सुनाता हूँ। यूँ तो बहुत सारी हदीसें सरकार ज़ारा पाक सलामुल्लाह अलैहा के हवाले से मौजूद हैं। बुखारी मुस्लिम तिर्मिजी में एक रिवायत मौजूद है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फातिमा मेरे गोश्त का टुकड़ा, फरमाया जिसने इसको नाराज किया उसने मुझको नाराज किया। एक हदीस शरीफ में तो यह फरमाया कि जिसने इसको नाराज किया उसने अल्लाह उसके फातिमा के नाराज हो जाने से अल्लाह नाराज हो जाता है। और जनाब एक रिवायत में यह हदीस शरीफ जो बुखारी शरीफ में मौजूद है, हुजूर फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि सुनो, फातिमा को जिसने नाराज किया उसने मुझे नाराज किया, और जिसने अल्लाह अकबर कबीरा फातिमा की नाराजगी, जिसने उसको नाराज किया उसने मुझको नाराज किया और मुझे इज़्तिराब में डालती है, मुझको और मुझे इज़्तिराब में डालती है वो चीज जो उसको इज़्तिराब में डाले, यानी जो चीजें सरकार फातिमा को तकलीफ में डालती हैं, सरकार रसूल माफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया वो चीजें जो फातिमा को तकलीफ में डालती हैं वो चीजें मुझे भी तकलीफ में डालती हैं। अल्लाह अकबर कबीरा। बिरादराने मिल्लत इस्लामिया, इसीलिए कहा गया कि सय्यदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से मोहब्बत
इस अंदाज से करें, इसलिए करें ताकि हुजूर अलैहि सलातो तस्लीम राजी हो जाए। बहरहाल ये सिलसिला चलता रहेगा। मैं फिर सैयद अब्दुल कादिर साहब की तरफ चलता हूँ और स्क्रीन पर सैयद अब्दुल कादिर साहब को लेके आता हूँ और उनसे गुजारिश करता हूँ कि जब तक जुहैब अशरफी साहब नहीं आते, मुसलसल उनसे हमारा रब्ता है, अब चूंकि इंटरनेशनल लेवल का नाका है और एक एक दिन में तीन तीन चार चार जगह वो लाइव करते हैं, यही क्या कम है कि उन्होंने हमें अपना कीमती वक्त दिया हुआ है। और उन्होंने अभी कुछ देर पहले बजरिए मैसेज अल्हम्दुलिल्लाह ये जवाब भी दिया कि हम थोड़ी देर में आ रहे हैं और अनकरीब वो हमसे ज्वाइन इंशाल्लाह रहमान हो जाएंगे। आइए चलते हैं फिर नातखानी की तरफ। बारगाह सालत माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बड़े अच्छे अच्छे अशार सईद अब्दुल कादिर साहब ने पेश फरमाए हैं और मैं एक और नाशरीफ की गुजारिश करना चाहूंगा कि आप एक वो नाशरीफ रुखे मुस्तफा को देखा, उसके चंद अशार भी इस प्रोग्राम में शामिल कराएं ताकि इंशाल्लाह हम इस प्रोग्राम के कामयाबी की दहलीज तक इस प्रोग्राम को ले जा सकें। सही साहब आवाज आ रही है आपको? सही साहब आवाज आ रही है? आवाज नहीं आ रही। हेलो हेलो आवाज आ रही है आपको? आपको आप लोगों को तो मेरी आवाज आ रही है, जो नाजरीन सामईन हैं उनको मेरी आवाज आ रही है? अल्हम्दुलिल्लाह आवाज आ रही है माशाल्लाह। ये सब आप तक आवाज पहुंच रही है? आप एक मरतबा रिकनेक्ट होकर वापस कनेक्ट हो जाएं, शायद जी हो गया हजरत। हेलो आ रही आवाज? जी आवाज आ रही। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह का बहुत शुक्र है कि आप हमसे ज्वाइन हैं। लाइव चल रहे हैं मेरे ख्याल से। हाँ वो शायद लोग कमेंट्स में बता रहे हैं कि वो अपने पेज पे भी लाइव हैं। मेरे आपकी गुफ्तगू हुई, क्या कहा उन्होंने? वो कह रहे हैं कि बस 10 मिनट के बाद में, 10 मिनट थोड़ा सा वेट कर लें, 10 मिनट में आ रहा हूँ बस ये लाइव खत्म करके। हाँ नहीं, हमने कह दीजिए 10 दिन से वेट कर रखा है, 10 मिनट की क्या बात है, इंशाल्लाह चलें जब तक आपको बिल्कुल सलामत रखे। और आपकी बारगाह में मैंने कलाम के अशार के लिए सुना अर्ज़ किया, रुखे मुस्तफा को देखा। जी जी ये कलाम जो के जोएब भाई ने ही पढ़ा है और अल्हम्दुलिल्लाह उनको सुन के मैंने पढ़ा है, तो मुझे खुद को बहुत बड़ा बहुत ज्यादा पसंद है ये कलाम। मैं चंद अशआर पेश करता हूँ। दुरूद पाक तमाम हजरत जो देख रहे हैं वो भी पढ़ ले। اللهم صل على سيدنا محمد كما تحب وترضى بين تصلي عليه صلوا عليه صلاه وسلاما عليك حبيب الله صلى الله تعالى عليه وسلم। रुखे मुस्तफा को देखा, रुखे मुस्तफा को देखा तो दियो ने जलना सीखा, रुखे मुस्तफा को देखा तो दियो ने जलना सीखा, ये कर्म मुस्तफा का, ये करम है मुस्तफा का, सभी गवाने जल जलना सीखा, ये करम है मुस्तफा का, शबे गवाने डलना सीखा, ये जमीन रुकी हुई थी, ये फलक थमा हुआ था, ये जमीन रुकी हुई थी, ये
फलक थमा हुआ था, चले जब मेरे मोहम्मद आका, चले जब मेरे मोहम्मद, तो जहां ने चलना सीखा, चले जब मेरे मोहम्मद, तो जहां ने चलना सीखा। और सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुभान अल्लाह। बड़ा खुश नसीब हूँ मैं, मेरी खुश नसीब देखो, मेरी खुश नसीब देखो, बड़ा सुभान खुश नसीब हूँ मैं, मेरी खुश नसीब देखो, बड़ी कम सीनी से मैंने, हाँ मैंने बड़ी कम सीनी से मैंने, है ये नात पढ़ना सीखा, सुभान बड़ी अल्लाह सुभान अल्लाह। कम सीनी से मैंने, है ये नात पढ़ना सीखा, ये करम है मुस्तफा का, शबे गौने ढलना सीखा, और मैं गिरा नहीं हूं अब तक, ये हाय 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 वाह वाह कमाले मुस्तफा है, सुभान अल्लाह मैं सुभान अल्लाह। गिरा नहीं हूं अब तक, ये कमाले मुस्तफा है, मेरी जात ने नबी से मेरी जात ने नबी से है सदा संभलना सीखा, सुभान अल्लाह मेरी सुभान अल्लाह। जात ने नबी से है सदा संभलना सीखा, ये करम है मुस्तफा का। और इस कलाम का मकता समाप्त करें, वाह मैं रहा खलिश मुसाफिर, दरे पा के मुस्तफा पर मेरे जज्बे आशिकी ने, मेरे जज्बे आशिकी ने कहाँ घर बदलना सीखा, मेरे आशी ने ए मेरे जज़े बे आशिकी ने कहाँ कर बदलना सीखा, रुखे मुस्तफा को देखा तो दियो ने जलना सीखा, ये करम है मुस्तफा का, शबे गाने डलना सीखा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान सुभान अल्लाह अल्लाह। सुभान अल्लाह, मरहबा अल्हम्दुलिल्लाह मरहबा, अला सलाम इब्राहिम। अलैकुम वरहमतुल्लाह। सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम जोहेब भाई, वालेकुम कैसे हैं आप? अस्सलाम खैर वाफियत से वरहमतुल्लाहि हैं? वबरकातुहू। अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आप ठीक ठाक हैं, खैर आफियत से हैं। मैं असल में अभी बहुत हाजिरी देकर मैं अभी फ्री हुआ हूँ, और मेरे पेज पर भी लाइव चल रही थी वो, तो इसलिए वो लाइव का सिलसिला कर दिया था ताकि
दोस्तों को पता चल जाए कि कहीं मसरूफ नहीं। यार बहुत बहुत शुक्रिया कि आप इतनी माशाल्लाह बेपनाह माशाल्लाह मसरूफियत कादिर, के क्या हाल है? बावजूद भी हमसे ज्वाइन हो रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह एक मिनट, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। सैयद अब्दुल कादिर साहब का नेटवर्क कुछ कमजोर लग रहा है। हजरत गिरामी, ये कैसी जात है, एक ऐसी जात ये जिसको हम और आप मोहतरम जुहैब एक अशरफी के मिनट, नाम से जानते हैं, जिसने परवरे कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सनाखानी बचपन से हेलो इख्तियार की। जी बिल्कुल जुहैब भाई, आवाज आ रही है आपकी? जुहैब जी, भाई आवाज आ रही है हेलो। आपकी। माशाल्लाह, मेरे यहाँ इंटरनेशनल नेटवर्क है, शायद कुछ प्रॉब्लम कर रहा है और करीब वो हमसे जरूर जुड़ेंगे। तो बात चल रही थी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सनाखानी की। आपने इस बीच कलाम बहुत अच्छा सुनाया सैयद अब्दुल कादिर साहब, और दरमियाने कलाम एक बहुत साहब ने शुक्रिया। कमेंट ये किया कि ये कलाम खालिद हसनैन खालिद साहब ने भी पढ़ा था शायद। मेरे हाल जिसने भी पढ़ा जी जी हो, बिल्कुल, बात उन्होंने भी ये है पढ़ा कि है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सनाखानी हुई है, और जाहिर है कि कलाम के वो अशआर ऐसे हैं जो बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मकबूलियत का मकाम रखते हैं। यकीनन उसके अल्फाज कुछ ऐसे हैं। हमसे जुहैब जी भाई शफी जुड़े हुए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत बहुत मुबारकबादी जुहैब भाई मैं आपको पेश करता हूँ अपने इस पेज पर। आपने हमें वक्त दिया और हमारी इज्जत अफजाई फरमाई। अल्लाह पाक आपको दुनिया और आखरत में इसकी जजा अता फरमाए। साथ ही साथ मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक आपको अजमेर शरीफ और किशोरजा शरीफ की हाजिरी से माला माल फरमाए, ताकि आप हिंदुस्तान की सरजमीन में तशरीफ लाएं और सरकारी गरीब नवाज की चौखट पर हाजिरी देकर अपने मुकद्दर को मजीद उरूज पर लेकर जाएं। वाह आपके बारे में सुनकर बड़ा अच्छा लगता है, आपको देखकर बड़ा अच्छा लगता है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक ने आपको अहले बैत अतहार के फैजान से माला माल फरमाया है। सरकारे मदीना अलैहिस्सलाम की सनाखानी आप बचपन से करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सुल्तान मखदूम पाक के फैजान से आप अपने मुर्शिद के जरिए मालामाल हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और आपकी आजिजी, इनकिसारी और आपके इखलास की वजह से दुनियाए नात में आपका अल्हम्दुलिल्लाह मुसल्लम मकाम है। अल्लाह पाक आपके मकाम को मजीद उरूज अता फरमाए और आपके घर वालों को बहुत बहुत तरक्की और उरूज अता फरमाए। बहुत आमीन शुक्रिया कि आमीन। आपने हमें ज्वाइन किया है। क्या आप आपकी खुशी बारगाह थी में मैं हमें, गुजारिश करूंगा, क्योंकि आपका वक्त बहुत कीमती है। जी जोए भाई, मैं अर्ज करूंगा कि सबसे पहले आप दुरूद अहले बैत सुना दें ताकि हमारे ईमान को मजीद ताजगी मिल सके। जी मैं आज अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ली अला नवाज़। सय्यिदिना व मौलाना, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यिदिना علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. प्यारे नबी की जात पर रब का दुरूद है, प्यारे नबी की जात पर रब का दुरूद है, सुल्तान दो जहान पर सबका दुरूद है। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मद व अला अली फातिमा सैयदिना ज़ैनब व सैयदिना हुसैन।
सुभान अल्लाह सुभान हैदर करार पर तू अल्लाह को शेर है करार पर तू زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وبارك وسلم تقرب درود و سلام سبحان الله درود و سلام غیر یا سیدا یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا ام ابیہا یا ام فبیہا یا ام ابیہا یا ام فبیہا یا اشرف النساء یا فاطمہ زغرا سبحان اللہ سبحان اللہ یا زغرا زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے وہ سچے غلام مصطفیٰ ہے نیک نام ہے وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه سبحان اللہ سیدنا مولانا محمد والا سیدنا علی و سیدنا فاطمہ سیدنا والا آله و صحبه سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ تعالیٰ آپ کو مزید اہل بیت اطہار کے فیضان سے مالا مال فرمائے صبح و شام آپ ذکر اہل بیت کرتے رہیں اللہ پاک دنیا اور آخرت میں محبین اہل بیت میں آپ کو جگہ عطا فرمائے بیچ بیچ میں نیٹورک کی وجہ سے کچھ آواز کٹ رہی تھی اور فرمائش ہے تو زہیب بھائی ایک لمبی فہرست ہے فرمائشوں کی آپ کے چاہنے والوں کی فرمائش ہے سبحان اللہ لیکن میں خاص فرمائشیں پیش کر رہا ہوں ایک ہمارے احباب کچھ مدینہ شریف رہتے ہیں اور مدینہ شریف میں وہ احباب جو کام کرتے ہیں سرکار مدینہ علیہ الصلات و تسلیم کی چوکھٹ پر صفائی کا ان احباب میں سے کسی نے فرمائش کی ہے وہ جو آپ کا فیورٹ کلام ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے اس کے دو تین شعر اس کلام میں شامل فرما لیں
वो जिसके लिए महफिले कौन सजी है, फिरदौस से बरी जिसके वसीले से बनी है, वो हाशमी, वो हाशमी माँ की मदनी उल अरबी है, वो मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी है, वो मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी है, वो मेरा नबी है, वो मेरा नबी है, वो मेरा नबी है, वो मेरा महान नबी है, वो के लिए महफिल कौन सजी अल्लाह, है, सुभान अल्लाह, मोहम्मद खत्म रसूल है, मखदूम मुरबी है, वही वाली कुल है, अहमद है, मोहम्मद है, वही तुम्हें रसूल है, सुभान अल्लाह, मखदूम सुभान अल्लाह, मुरबी है, वाली कुल है, उस पर ही नजर, उस पर ही नजर सारे जमाने की लगी है, वो मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी है, वो मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी है, जुबान उनकी नूरी, बयान उनके हाय हाय नूरी, हाय हाय, सुभान अल्लाह, उनका नूरी, सुभान अल्लाह, बदन सुभान, नूरी, ये खाकी बनाए, ये क्या उनके खाके, हाय मोहम्मद हाय हाय, वाह वाह वाह, तारे, बड़ी शान वाले, मोहम्मद हमारे, बड़ी शान वाले, मोहम्मद हमारे, बड़ी शान सुभान अल्लाह, सुभान वाले। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जुहैब भाई माशाल्लाह, आपकी याद आती है तो हम सैयद अब्दुल कादिर साहब से आपके कलाम सुन लेते हैं। ये हमारे हिंदुस्तान के जुहैब अशरफी हैं माशाल्लाह। आपकी दुआओं और आपकी शागिर्दी के हवाले से आप इनके हक में अल्हम्दुलिल्लाह, दुआ फरमाएं कि आपकी आमीन, इत्तिबा में रहें, और माशाल्लाह इखलास के साथ बहुत अच्छी नादे पाक ये भी पढ़ते हैं। तो ये कलाम जो नबी का, ये कमाल आया हमने इनसे सुना है, यकीनन आपने पढ़ा ऐसा कि इसने कमाल कर दिया। तो मैं चाहता ये हूं कि दो शेर फकत इस कमाल आया के भी शामिल फरमा लें। अच्छा सुभान अल्लाह, मैं सुभान, जो है मुझे बड़ी खुशी की बात है कि मोहब्बत कि ये मेरे छोटे शागिर्द भी हैं और मेरे साथ मिलकर शामिल हो जाए। पे करे दिल रुबा बन के आया, रूहे तो समा बन के आया, सब रसूल खुदा बन के आए, सब रसूल खुदा बन के आए, वो हबीबे खुदा बन के आया, सुभान आया नबी का लब जो जिक्र है बेमिसाल आया, कमाल आया नबी का लब पर जो जिक्र है बेमिसाल आया, कमाल आया जो हिजरे तैबा में याद बन कर खयाल आया, कमाल आया तेरी दुआ ही की बदौलत, अजाब में रब से बचे हुए हैं, तेरी दुआ ही की बदौलत अजाबे रब से बचे हुए हैं, जो हक में उम्मत के तेरे लब पर
सवाल आया कमाल आया, जो हक में उम्मत के तेरे लब पर सवाल आया कमाल आया। मैं सदके या रसूल अल्लाह, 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 या रसूल अल्लाह, मैं सदके या रसूल अल्लाह, मैं सदके या रसूल अल्लाह, मैं सदके या रसूल अल्लाह, जो हक में उम्मत के तेरे लब पर सवाल आया कमाल आया, जो हक में उम्मत के तेरे लब पर सवाल आया कमाल आया। चले जमी पर कदम किया, बहिश्त वालों को दे सुनाई, नबी का प्यारा गुलाम ऐसा बिलाल आया कमाल आया, नबी का प्यारा गुलाम ऐसा बिलाल आया कमाल आया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, क्या क्या बेहतरीन जिंदगी है आपकी माशाल्लाह। कार में है तो नात है, घर में है तो नात है, जलसे में है तो नात है, जहां देखें वहां नात है माशाल्लाह। अल्लाह पाक हमें और आपको हुजूर अली सलात व तस्लीम की सनाखानी में ही जिंदगी बसर करने की सआदत अता फरमाए। और बस यूं ही आप लगता है कहीं तशरीफ ले जा रहे हैं जी? मुझे, मैं रास्ते में हूँ, एक जगह मेरा इंतजार हो रहा है, बस वो आपसे वादा था, इसलिए बस 5-7 मिनट 8 मिनट और आपके साथ हूँ, मैं इजाजत लूंगा फिर इंशाल्लाह। बहुत अच्छा, मैं आपकी बारगाह में गुजारिश करूंगा। इस महफिल का नाम हमने सैयदा जहरा पाक के नाम पर रखा है, और सैयदा जहरा की बारगाह में आप चंद अशार मनकबत के पेश फरमा दें। अच्छा, अल्लाहु सल्ली अला सैयदना मौलाना मुहम्मद। वो जिस लब पर खुदा खुदा है, वो जिसके लब पर खुदा खुदा है, वो फातिमा है, वो फातिमा है, वो फातिमा है, या या जहरा, वो जिसके लब पर खुदा खुदा है, वो फातिमा है, वो फातिमा है, वो फातिमा है, जुबान सजाद क्या बताए, ये बीबी किस किस का आसरा है, जुबान सजाद क्या बताए, ये बीबी किस किस का आसरा है, अली ने खुद अपना जिसको मुश्किल कोशा कहा है, वो फातिमा है, वो फातिमा है, अली ने जिसको खुद अपना मुश्किल कोशा कहा है, वो फातिमा है, वो फातिमा है, सुला रही है वो शाहजादे, मगर नहीं रुकते काम घर के, सुला रही है वो शाहजादे, मगर नहीं रुकते काम घर के, वो जिसके बदले
फरिश्ता चहकी चला रहा है, वो फातिमा है, वो फातिमा है, वो जिसके बदले फरिश्ता चहकी चला रहा है, वो फातिमा है, वो फातिमा है, फातिमा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाह पाक सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की मोहब्बत करने वालों की फहरिस्त में हमें जगह अता फरमाए। जैसा कि नाज़रीन अभी मैंने अर्ज किया था कि जो सैयदा ज़हरा से मोहब्बत करने लग जाएगा, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम ने उन्हें सरकार फातिमतु ज़हरा से मोहब्बत करने वालों को जन्नत में जाने की बशारत अता फरमाई और फरमाया है कि बेशक फातिमा का नाम फातिमा इसीलिए रखा गया है क्योंकि फातिमा अपनी औलाद को और अपने चाहने वालों को जहन्नम से बरी कर देती है। वह फातिमा का नाम, फातिमा का माना होता है छुड़ाने वाली, क्योंकि सैयदा जहरा सलामुल्लाह अलैहा की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ल मजदूल करीम सरकार मदीना अलैहिस्सलातु तस्लीम के फरमान के मुताबिक सरकार फातिमा के चाहने वालों को अल्लाह तबारक व ताला जहन्नम से आजाद फरमा देगा, इसलिए सरकार जहरा पाक को फातिमा कहा जाता है। बहरहाल मकाम जहरा को तो कोई कोई बयान ही नहीं कर सकता। इकबाल ने कहा था कि अगर मुझे शरीयत रसूल मुस्तफ़ा रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर उसकी पासदारी मुझे ना होती तो मैं अपने तमाम सजदे कब्र जहरा पर ले जाकर कुर्बान कर देता और वहां तवा पे कब्र फातिमा करता रहता। बहरहाल बहुत बुलंद हो बाला मकाम है। जोहेब भाई को चूंकि जाना है, मैं एक आखिरी कलाम की फरमाइश करूंगा। जोहेब भाई, आपने साउथ अफ्रीका में मेरा एक कलाम पढ़ा था, करो मुझ पर मेहरबानी मेरे मखदूम सिमनानी, तो मनकबद मखदूम पाक के दो तीन अशार पेश करें, लेकिन एक खास गुजारिश ये है कि उसमें एक शेर था जो रह गया था, ना उवैस रज़ा कादरी साहब ने पढ़ा ना उसको आपने पढ़ा, जो मेरे मुर्शिद हजरत मोइनुल मशाइख हजरत अल्लामा सैयद शाह मोइनुद्दीन अशरफ जो मौजूदा सज्जादा नशीन है मखदूम पाक के आस्थाने के, उनके बारे में फकीर ने अपने मुर्शिद के बारे में लिखा था, तो वो शेर इसको जरूर शामिल फरमाए, नवाजिश होगी। अच्छा ठीक है, अल्लाहु सल्लि अला मौलाना मुहम्मद व आलि मुहम्मद सल्लल्लाहु करो मुझ पर मेहरबानी मेरे मखदूम समनानी, तुम्हारी है जहानी मेरे मखदूम समनानी, हजारों गम के मारों को मिली राहत तेरे दर से, तेरा दरबार लासानी मेरे मखदूम समनानी, तेरा दरबार लासानी मेरे मखदूम समनानी, करो मुझ मेहरबानी मेरे मखदूम समनानी, तलाशे हक ताला में हुकूमत तर्क फरमा कर, हुए महबूबे यजदानी मेरे मखदूम समनानी, मेरे मुर्शिद मुईने अशरफ को रखो तुम हिफाजत में, मेरे मुर्शिद मुईने अशरफ को रखियो तुम हिफाजत में, है तेरा बेटा रूहानी मेरे मखदूम समनानी, है तेरा
बेटा रूहानी मेरे मखदूम समनानी, करो मुझ पर मेहरबानी मेरे मखदूम समनानी। शग ख्वाजा के सदके में खुदारा कर भी दीजे हल, मुनव्वर की परेशानी मेरे मखदूम समनानी, मुनव्वर की परेशानी मेरे मखदूम समनानी। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया, जज़ाकअल्लाह, आपने अपने कीमती वक्त में से हमें वक्त दिया, मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। सलामत रहे, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, आपके अहले खाना को सलामत रखे, अल्लाह पाक हमारे सिलसिला अशरफिया को, अल्लाह पाक मखदूम पाक का तादर हमारे सरों पर सलामत रखे, जब तक जिए आमीन आमीन, झंडे के तले जिए, ईमान के साथ जिए, और ईमान पे अल्लाह पाक हमें मोहब्बत नसीब फरमाए, आप सलामत रखे अल्लाह पाक। ये देख मैं सबके कमेंट्स भी पढ़ रहा था, सब दोस्तों का, प्यार करने वालों का शुक्रिया, अल्लाह पाक सबको सलामत रखे, मैं इजाजत चाहूंगा, अस्सलाम वालेकुम। बिल्कुल, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह, फी अमानिल्लाह। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मोहतरम ज़हैब अशरफी साहब ने अपनी हाजिरी बड़ी तेजी के साथ पेश की, और जाहिर है कि आप हजरात देख रहे थे कि वो कहीं जाने की तैयारी में थे, मगर इस प्रोग्राम के लिए अल्हम्दुलिल्लाह बाकायदा वो मौजूद थे, और उन्होंने अपनी गाड़ी नहीं चलाई सिर्फ इसलिए कि इस प्रोग्राम में उनको शिरकत करनी थी। अल्लाह पाक उनकी हाजिरी को शरफ इजाबत अता फरमाए, शरफ कबूलियत अता फरमाए, अल्लाह पाक हम सब की हाजिरी को भी कबूल फरमाए, सैयदा ज़हरा पाक की के फैजान से, उनकी खैरात से माला माल फरमाए। अब आखिर में मैं गुजारिश करूंगा सैयद अब्दुल कादिर साहब से कि वो सरकार गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मोहब्बत की दो तीन शेर प्रोग्राम में शामिल फरमाए, फिर दुआ की तरफ चलते हैं। اللهم صل على سيدنا محمد كما تحب وترضى بها صلى الله عليه وسلم وعلى الصلاه والسلام على نبينا رسول الله صلى الله عليه وسلم। छूटे न कभी तेरा दामन या ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन, है तुम पे फिदा सब तन मन धन, है तुम पे फिदा सब तन मन धन, या ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन। काबा हो मदीना हो या नजफ़, हर सिमत नजर आते हो तुम, काबा हो मदीना हो या नजफ़, हर सिमत नजर तुम आते हो, क्यों कुछ ऐसी लगी है, कुछ ऐसी लगी है तुमसे लगन, या ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन। कुछ ऐसी लगी है तुमसे लगन, कुछ ऐसी लगी है तुमसे लगन, या ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन। और फरजंद अली हो नूर नबी, महबूब खुदा है जात तेरी, हाँ फरजंद अली हो नूर नबी, महबूब खुदा है जात तेरी, महबूब खुदा है जात तेरी, एक बार दिखा दो हर बार दिखाओ अपना चम, या ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन। और अजमेर मुझे पहुंचा दे खुदा,
चादर में चढ़ाओ फूलों की, मैं सदका करूं सब तन मन धन या ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अपने नाजरीन को बता दूं, हालांकि कुछ कम हो गए हैं सोहेब भाई के जाने की वजह से, कल इंशाअल्लाह सकलैन रशीद आ रहे हैं और साथ ही साथ नबील बरकाती साहब बेंगलोर से तशरीफ लाएंगे। आप तमामी हजरात उसमें शिरकत कीजिएगा। सकलैन रशीद साहब जो हैं वो बहुत बचपन से सनाखानी करते हैं, अलहाज उवैस कादरी साहब भी बहुत उनसे मोहब्बत करते हैं और बहुत सारे वीडियोज उनके मौजूद हैं और एक पड़ोसी मुल्क का एक चमकता हुआ सितारा है। इंशाल्लाह कल वो तशरीफ रखेंगे और हिंदुस्तान का एक मारूफ और मशहूर सनाखा जिसको मोहतरम नबील बरकाती के नाम से जाना जाता है, और नबील बरकाती भी कल इंशाल्लाह तशरीफ लाएंगे। मगर एक बात का खास ख्याल रखिएगा कि कल की टाइमिंग चेंज होगी। आज तक 9:45 का टाइम था, कल से इंशाल्लाह 10:45 का वक्त होगा, यानी 10:45 इंशाल्लाह हम और आप रूबरू होंगे। और अल्लाह पाक हमें और आपको आने वाले माह रमजान की बरकतों से माला माल फरमाए। कल की महफिल का नाम इस्तकबाले माह रमजान होगा, आप हजरात उसमें जरूर जरूर शिरकत करें। आइए चलते हैं दुआ की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन कल्लत फीलती अंत वसीलती यदरिकनी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। करीम कासास बेनियाज बंद नवाज इस महफिल सईद को सजाने में संवारने में पेज के जिन एडिटर्स ने शेयरर्स ने जिस इतबार से भी हिस्सा लिया शेयर किया लोगों को बुलाया बोला तो सब के हालात से वाकिफ है, सबकी कविशों को कोशिशों को शर्फ इजाबत और शर्फ कबूलियत अता फरमा। सैयदा तय्यबा ताहिरा मुताहिरा जाकिया मुजकिया सरकार फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैहा कसीरन कसीरा के फैजान से उनकी खैरात से हम सबको माला माल फरमा। मुस्तफ़ा जान रहमत अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सुपरे नेक अख्तर के सबके मुतफ़ैल मौला पाक हम सबको तमाम ज़मीनी आसमानी बलाओं से मामून महफूज फरमा, बिलखसूस कोरोना वायरस से मुश्किल कुशा के सोजा के सबके मुतफ़ैल मौला पाक कोरोना वायरस से हम सब की हिफाजत फरमा। जो बीमार है उन्हें शिफाए कामिला कुल्लिया तामा आजिला अता फरमा। जो बे औलाद है उन्हें औलाद नरीना अता फरमा। जिनके घर में बच्ची है उन्हें गैब से बेहतरीन रिश्ते अता फरमा। जो कर्ज के बोझ से दबे उन्हें बारे कर्ज से सुबुकदोशी अता फरमा। जिन लोगों ने दुआ के लिए कहा मौला तुम सब में बेहतर फरमा। रमजान मुबारक की बरकतों से माला माल होने की खास तौफीक अता फरमा और हम सबको तरावी अपने घरों में लेकिन पाबंदी के साथ पढ़ने की सआदत खास अता फरमा। मस्जिदों के दरवाजों को खोल दे रमजान मुबारक की बहारों और बरकतों से हम सबको माला माल फरमा। हमें मांगना नहीं आता तुझे अता करना आता है। आज शबे जुमा है मालिक को मौला सरकार मदीना अलैहि सलातो व तस्लीम पर दुरूद पाक के तसद्दुक और जो कुछ अहले बैत अतहार असहाब रिसालत औलिया कामिलीन की बारगाह में खराज मोहब्बत के शार जिस किसी ने भी पेश किए मौला सबकी कोशिशों को सबके शार को अपने दरबार बेनियाज में कबूल फरमा और इसका हमें दुनिया और आखरत में बेहतरीन सिला और बेहतरीन इसकी जजा अता फरमा। मौला बड़े परेशान है लोग तरह तरह की परेशानियों का इजहार करते हैं, किसी के घर में कोई मुसीबत है किसी का रिश्तेदार बीमार है लोग न जाने कहां कहां से मैसेजेस और कॉल्स करते हैं, हम किसी लायक नहीं हमारी कोई हैसियत तो वकार नहीं है मगर तेरे तेरे कर्म की उम्मीद पर जिंदगी है बोला पाक। तेरी जात से ना उम्मीदी कुफ्र है और तेरी उम्मीद तेरे कर्म की उम्मीद पर जिंदगियां गुजर रही हैं मौला पाक। इस उम्मीद को इस यकीन की लाज रख और मौला पाक तुम सब के हक में बेहतर फरमा। हमारी तमाम जमीनी आसमानी बलाओं से हिफाजत फरमाना। हम सब के तमाम जायज मकासिद को पूरा फरमा। जो मांगा वो भी अता फरमा दे, जो ना मांग पाए वो भी अता फरमा। तुझे फजल फरमाते नहीं लगता बार, न हो तुझसे मायूस उम्मीदवार। इन्नल्लाह व मलाइकतुहु युसल्लून अला नबी يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله رب محمد صلى عليه وسلم نحن عباد محمد صلى عليه وسلم إلهي بحق الحسن وأخي وأمه وأبي وجده وبني فرج عنا ما نحن فيه نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله وبالنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله حق لا اله الا الله کل پھر ملتے ہیں انشاءاللہ 10:45 پر سقلین رشید اور نبیل برکاتی کے ساتھ السلام علیکم